किसान गन्ने का सारा जूस पी जाता है, फिर किसान का पेट नहीं भरता है तो कबूतर पर चिल्लाता है। बेचारा कबूतर डर के मारे एक सेब का पेड़ लगाता है और खूब सारा पानी डालता है। अब पेड़ बड़ा हो जाता है तो कबूतर सेब को तोड़ता है और ट्रैक्टर में भर कर ले आता है। फिर किसान मजे से सेब खाता है, लेकिन कबूतर रो रहा है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया। पाले रहा एक कोई बकरा पाला थे ना, उनके घर में गोश्त मछली कोई खाते नहीं, सबका में पाला, फिर का बेचन बुढ़ाई का हाथ जो साथ दाएं कानून पकड़े। काला जब चला बकरा हमार तो खूब चिल्लाए हमारी देख देख, काला बकरा ही नहीं ले बे काला बड़ा दर्द काला जी है नरी पर लाद रही है वो काट रही है।